तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme Narzo 80X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देना है। उसके बाद आपका Realme Narzo 80X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और दो इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यदि आप Realme Narzo 80X 5G का फ़ोन यूज करते हैं और अपने आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आने बाद आपको मीडिया को फुल कर देना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। उसके बाद ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पर सर्च करना है मोनो ऑडियो सर्च करके ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर मोनो ऑडियो सेटिंग आ जाएगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में डिसेबल होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Realme Narzo 80X 5G का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो इस सेटिंग को करने बाद अब आपको बैक आना है। तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। यहाँ पर चलिए डेवलपर ऑप्शन सर्च कर देते हैं। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। डेवलपर ऑप्शन आपके फ़ोन में सिस्टम में या एडिशनल सेटिंग में मिल जाता है। और यदि आपको डेवलपर ऑप्शन ने इनेबल करने आता है तो अबाउट डिवाइस में जाना है। उसके बाद वर्जन पर जाना है, बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए, तो यहाँ पर नीचे आने बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इसको ऑन कर देना है। यह सेटिंग आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। इस सेटिंग को कर देंगे तो आपके स्पीकर से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तब भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों ये 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग कर देंगे तो आपका Realme Narzo 80X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।